તો અભિષિત મૂર્તને હવે માત્ર 35 થી 40 મિનિટ જેટલો સમય બાકી છે ને તે પહેલા જે પૂજા વિધિ થવાની છે તે શરૂ થવા જઈ રહી છે પ્રધાનમંત્રી મોદી મંદિર પરિસરમાં ઉપસ્થિત છે સૌપ્રથમ તે સ્નાન કરશે ને ત્યાર બાદ પવિત્ર કપડા પહેરીને ગર્ભ ગૃહમાં જવાના છે તે ના દ્રશ્યો પણ તમને બતાવ્યું છું પરંતુ સાથે સાથે કેવા અલગ અલગ રંગ જોવા મળી રહ્યા છે લોકોમાં કેવો ઉત્સાહ છે લોકોમાં કેવો ભક્તિમય માહોલ છે તે પણ જાણવાનો પ્રયત્ન કરીશું કારણ કે હવે તે શુભ ઘડી હવે આવી રહી છે જે મૂર્તિ છે તેની સામે અરીશો રાખવામાં આવશે ને ત્યારબાદ ભગવાનના જે આંખે પાટા બાંધવામાં આવેલા છે તે કાઢવામાં આવશે સાથે સાથે ત્યાંથી જે લાઈવ અપડેટ્સ મળી રહી છે તે પણ જાણવાનો પ્રયત્ન કરીશું અમારી સાથે અમારા चैनल हेड प्रशांत नेमापन लाइव जुड़ाई गया अयोध्या प्रशांत जी आपने तो जो अयोध्या है उसकी गली गली चप्पे चप्पे को नाप लिया है बहुत समय से आप अयोध्या में हैं आप क्या देख पा रहे हैं वहां पे क्या दिखाना चाहेंगे दर्शकों को देखिए विकास है जिस इस समय जो अयोध्या की स्थिति है उसे शब्दों में बयान कर पाना काफी मुश्किल है सबके लिए तमाम उन लोगों के लिए जो हमारे व्यूअर्स हैं और हमारे व्यूअर्स क्या हैं पूरे देश में जो उमंग और जो तरंग इस समय उठ रही है मेरे ख्याल से शायद ही कोई शख्स ऐसा होगा जो उस वातावरण जो उस उल्लास को फील ना कर रहा हो अपने मन के अंदर जो श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के उनके दिलों में उनके मनों में जो है उभर उभर कर सामने आ रही हैं जहाँ तक आपने कहा कि किस तरीके का उल्लास है तो उसे जैसा मैं आपसे बार बार ये कह रहा हूँ कि शब्दों में बयान कर पाना मुश्किल है लेकिन जो अयोध्या में जगह जगह पर स्टेज यहाँ पे सजाए गए हैं उन स्टेज के ऊपर जो कलाकार हैं वो कहीं नृत्य करते हुए दिखाई देते हैं लोक संगीत पर कहीं उनका अपना लोक नृत्य होता है जिस पर नृत्य करते दिखाई देते हैं तो वो कलाकार तो वहाँ पर नृत्य कर रहे होते हैं लेकिन उनके सामने जिस तरीके के लोग वहाँ पे खड़े होते हैं सेल्फी वहाँ पे ली जा रही है और वो वो जो पल है उसको कैमरे में कैद करने की होड़ यहाँ पे लगी हुई है इस तरीके का यहाँ पर माहौल है और इस तरीके के यहाँ पे करीब डेढ़ सौ से दो सौ स्टेज जो हैं वो तैयार किए गए हैं इसमें उत्तर प्रदेश के अलग अलग इलाकों से अवध के इलाके अलाक, का अलग है बुंदेलखंड का अलग है झांसी के कलाकार अलग आए हुए हैं यहाँ तक कि मध्य प्रदेश की टोली भी हमको यहाँ पे देखने को मिली जिसने यहाँ पे नृत्य किया और सब जगहों पे हर स्टेज के पास जो है लोगों की भीड़ वहां पे जो है, वो जुटी हुई होती है सब उन कलाकारों को अप्रीशिएट कर रहे होते हैं हर स्टेज के पीछे जिस तरीके से गाने बज रहे हैं श्री राम के भजन बज रहे हैं तो कलाकारों के साथ लोग भी जो है पूरे तरीके से उस माहौल में अपने आप को फील करते हुए वहां पर ही नृत्य करते हुए हमको दिखाई दे रहे हैं तो ये माहौल जो है गली गली का है जहां लोग स्टेज पर नहीं आ पाए क्योंकि आज यहां पर काफी वीआईपी मूवमेंट है खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है अयोध्या पहुंच चुके हैं तो जो मेन यहां का परिसर है जो मेन पथ है यहां का राम मंदिर परिसर और सरियों के बीच का यहां पर लोगों का भीड़ नहीं पहुंच पाई है लेकिन जो गलियां हैं अयोध्या की उन गलियों में भी छोटे छोटे आयोजन जो है लोगों ने करके रखे हैं जिस तरीके से आप दिखा रहे हैं सुबह से किस तरीके से वडोदरा जो है राम में के रंग में डूब चुका है सूरत में तो इतिहास रच दिया गया कलश यात्रा का राजकोट में भी यही स्थिति है तमाम छोटे छोटे शहर हमारे गुजरात के जो इस रंग में रंगे हुए हैं है, है है। रामलला ने अपना जो जीवन का एक लंबा अरसा यहां से गुजारा है यहां से शासन अयोध्या का चलाया है हमने तो न केवल अयोध्या बल्कि हमने उस जनक माता सीता के पिताजी जनक के गांव में भी जाकर के जनौरा में जाकर के भी देखा वहां पर भी आज सुबह से ही जो है उत्साह का माहौल वहां पर भंडारे का आयोजन किया जा रहा है पूजन पाठ भजन कीर्तन राम भजनों का सिलसिला लगातार चल रहा है इतना ही नहीं हम भरत कुंड भी गए जहां पर खड़ाऊ रख करके चौदह सालों तक भरत ने जो है वो शासन चलाया था यहाँ पर तो वहां पर भी जो मंदिर है भरत का वहां पर भी तमाम आयोजन सुबह से चल रहे हैं कुल मिलाकर के यदि हम ये कहें कि पूरी रात अयोध्या सोई नहीं है तमाम जगह आयोजनों का या तो तैयारियां चलती रही या आयोजन ही चलते रहे भजनों की गूंज कभी भी यहां पर शांत जी। नहीं हुई है जी। विकास और अभी जिस जगह पे हम खड़े हुए हैं कहा यह जा रहा